दोस्तों रीस्टार्ट करने के बाद, कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के बाद यहाँ पे ESC बटन दबाना पड़ेगा बूटेबल मेनू को लाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे ESC बटन दबा दिया और बूटेबल मेनू आने तक हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। आ गया। तो यहाँ पे मैं अपने पेन ड्राइव से अपने सिस्टम में पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। तो पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम पेन ड्राइव से इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे हार्ड डिस्क में जाना होगा, एंटर। और इसका बनने के बाद यहाँ पे USB हार्ड डिस्क पे एंटर। तो थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा। और ये देखो लाइव मोड आ गया। लाइव मोड का मतलब यहाँ पे अगर आप बिना इंस्टॉल किए पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम का मज़ा लेना चाहते हैं, इसका इंटरफेस देखना चाहते हैं, तो आप लाइव मोड में जाके एंटर कर सकते हैं। तो मैं लाइव अभी नहीं चलाऊँगा, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे इंस्टॉल करूँगा। तो इंस्टॉल पे जाऊँगा मैं और एंटर करने के बाद स्टैंडर्ड इंस्टॉलर। यस, अभी लैंग्वेज सेलेक्ट करना पड़ेगा इंग्लिश, कंट्री सेलेक्ट करना पड़ेगा इंडिया की मैप अमेरिकन इंग्लिश, एंटर। और थोड़ी देर वेट करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड डालना पड़ेगा, रूट पासवर्ड में डाल देता हूँ। कॉन्फर्म रीड द पासवर्ड पे सेम डालना पड़ेगा वेरीफाई के लिए। फुल नेम पे टेक्निकल जाके एंटर। यूज़र नेम मैं यहाँ पे TJ सेलेक्ट कर लेता हूँ और पासवर्ड मैं 2 अंकों का पासवर्ड रख देता हूँ वेरीफाई के लिए सेम। दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड अगर आप अपने कंप्यूटर को सिक्योर करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा अंकों का पासवर्ड लगाओ, मिनिमम 8 कैरेक्टर से ज़्यादा, मिनिमम 8 कैरेक्टर और इससे ज़्यादा आप लगा सकते हो। तो मेरे कंप्यूटर में मैं उतना सिक्योर नहीं कर रहा हूँ अपने कंप्यूटर को, इसलिए 2 अंकों का पासवर्ड लगा लिया, क्योंकि यहाँ पे कोई भी मेरा कंप्यूटर हैक करने के लिए नहीं आएगा। तो इसको एंटर करने के बाद ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा, टाइम लगेगा। यस, अभी जो यहाँ पे पार्टीशन मेथड आया, ये सबसे इम्पॉर्टेंट काम है, क्योंकि हमें अपने हिसाब से अपने पार्टीशन को चूज़ करके उसके अंदर अपने पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम 4.8 को इंस्टॉल करना है। तो इसीलिए मैनुअल पे जाना होगा। मैनुअल पे मैं जाके एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे 322 GB का जो फ्री स्पेस है। दोस्तों अगर आप मेरे पुराने वीडियो देखिए है विंडोज 7 इंस्टॉल का, तो वहाँ पे मेरा जो 2 ऑपरेटिंग सिस्टम था, एक विंडोज 7 था और एक पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम था। दोनों यहाँ पे एक साथ में मार्च हो चुका था, जिसके कारण विंडोज़ पे ये पार्टीशन कुछ भी काम नहीं कर रहा था। तो वहाँ पे मैं उसको सही नहीं कर पाया था, मैंने बोला था उसको बाद में सही कर लूँगा। तो मैं अभी जो पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने जा रहा हूँ दोबारा से आप लोगों को दिखाने के लिए, तो इसीलिए मैं अभी उस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व करने वाला हूँ। तो उसके लिए इस पार्टीशन पे जाके एंटर करना पड़ेगा और मुझे एक नया पार्टीशन बनाना पड़ेगा जिसके अंदर मैं पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करूँगा। तो मैं यहाँ पे 100 GB का एक पार्टीशन बना लेता हूँ। 100 GB का ये रहेगा प्राइमरी और बिगिनिंग पे एंटर। बूटेबल फ्लैग ऑन करना ज़रूरी है। इससे पहले मुझे इस पार्टीशन, दोस्तों मैं एक काम कर लेता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ और दोबारा से इसको डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि एक ही पार्टीशन पे सभी को लाना है। हाँ, तो दोबारा से मैं यहाँ पे पार्टीशन बनाऊंगा, क्रिएट न्यू पार्टीशंस, यहाँ पे 100 GB का, 1000 नहीं 100 GB का और प्राइमरी। दोस्तों यहाँ पे टाइप फॉर द न्यू पार्टीशन प्राइमरी। दोस्तों ये जो प्राइमरी वाला ऑप्शन है और लॉजिकल वाला ऑप्शन है, प्राइमरी क्यों हमें चूज़ करना पड़ेगा, तो मैं आगे इसको बता रहा हूँ। इसको मैं सबसे पहले रख देता हूँ बिगिनिंग पे। और देखो यहाँ पे माउथ पॉइंट, यहाँ पे रूट फाइल यहाँ पे रखना होगा, क्योंकि रूट नहीं रखोगे तो सॉफ्टवेयर मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे इंस्टॉल नहीं होगा। और इसके बाद बूटेबल फ्लैग पर यहाँ पे ऑन करना पड़ेगा। दोस्तों बूटेबल फ्लैग ऑन करने के लिए प्राइमरी पार्टीशन चूज़ करना ज़रूरी है, तो इसीलिए मैंने वहाँ पे प्राइमरी सेलेक्ट करके एंटर किया था। तो इसके लिए बूटेबल फ्लैग ऑन कर दो। अगर मैं वहाँ पे लॉजिकल रखता तो यहाँ पे बूटेबल फ्लैग ऑन होता, लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम करता, तो इसलिए मैं प्राइमरी रख के एंटर कर दिया था उसको।
टर्न सेटिंग पे मैं यहाँ पे इसको एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के बाद यहाँ पे और एक 40 GB का पार्टीशन बना लेता हूँ, कि बाद में मुझे दूसरा अपने सिस्टम यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा तो मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर सकूँगा। इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ लॉजिकल, इसको बिगिनिंग पे रख देता हूँ। इसको मुझे डू नॉट माउंट इट पे कर देना है, क्योंकि मुझे इसको यूज़ नहीं करना है। और डन सेटिंग, और लास्ट में मैं यहाँ पे ऑटोमेटिकली पार्टीशन द फ्री स्पेस कर देता हूँ, ताकि जो भी पार्टीशन है ऑटोमेटिकली वो जितना भी खाली साइज़ है वो खाली साइज़ को मिला के एक पार्टीशन बना लेगा। ऑल फाइल कर देता हूँ इसको, यस। और ये रूट फाइल यहाँ पे हट चुका है, यस, ओके। इस रूट फाइल को मुझे चलो कोई बात नहीं, देखता हूँ क्या होता है। अगर नहीं होगा तो यहाँ पे दोबारा से करना पड़ेगा। तो मैं इसी के अंदर ये रूट फाइल को रखूँगा, एंटर, और यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ। फाइल सिस्टम टू फाइल सिस्टम। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे जो 2 रूट फाइल है इसी के कारण यहाँ पे इंस्टॉल नहीं हो रहा था। मुझे मालूम था यहाँ पे नहीं होगा, तो मैं इसको रूट ना करके दूसरा एक रख देता हूँ, जो कि है होम डायरेक्टरी रख देता हूँ, और डन सेटिंग पे कर देता हूँ, और फिनिश पे कर देता हूँ। और यहाँ पे डू यू वांट टू रिटर्न द पार्टीशन मेनू, मुझे पार्टीशन मेनू पे दोबारा से रिटर्न नहीं जाना है, तो इसलिए मैं नो पे जाके एंटर कर देता हूँ। और यहाँ पे राइट चेंजेस टू डिस्क, यस मुझे राइट करना है। दोस्तों मैं जो यहाँ पे 2 पार्टीशन पे काम किया था, मतलब 2 पार्टीशन रिसर्च किया था, मैं ऐसा पार्टीशन बनाया, तो 2 पार्टीशन यहाँ पे फॉर्मेट होने वाला है, तो मैं फॉर्मेट कर देता हूँ, कोई बात नहीं, क्योंकि उस पार्टीशन के अंदर मेरा कुछ भी इंपॉर्टेंट डेटा नहीं है, तो इसलिए मैं राइट चेंजेस पे जाके एंटर यस कर देता हूँ। यस करने के बाद यहाँ पे पार्टीशन फॉर्मेट हो रहा है। फॉर्मेट होने के बाद दूसरा काम करेगा, तो देखते हैं क्या होता है। इंस्टॉलिंग द सिस्टम, तो सिस्टम यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। दोस्तों अगर ये इंस्टॉल होने में टाइम ज़्यादा लगेगा तो मेरे ख्याल से यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा विंडोज़ इंस्टॉल के जैसा। अगर टाइम आधा घंटे से ज़्यादा लग जाएगा तो मैं कुछ हिस्सा यहाँ पे काट दूंगा या फिर फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा। कॉपिंग डेटा टू टेक्स्ट, यहाँ पे कॉपिंग हो रहा है। दोस्तों यहाँ पे ग्रैब बूटलोडर को यहाँ पे इंस्टॉल कर रहा है, यस। और मैं हार्ड डिस्क में इसको एंटर कर दूंगा, क्योंकि दूसरा अगर सेलेक्ट करेंगे तो वो अगर अटैचमेंट नहीं रहेगा तो बाद में सॉफ्टवेयर बूट होने में, मतलब स्टार्ट होने में प्रॉब्लम करेगा, स्टार्ट नहीं होगा। इसलिए मैं हार्ड डिस्क पे इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। यहाँ पे फिनिशिंग द इंस्टॉलेशन, यहाँ पे फिनिशिंग हो रहा है, तो ये हमारा लास्ट प्रोसेसिंग है। इसके बाद ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। यस दोस्तों, ये यहाँ पे इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद कंटिन्यू पे एंटर करने से ये हमारा डेस्कटॉप खुल जाएगा। पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम का इसका इंटरफेस यहाँ पे अभी आ जाएगा, और थोड़ी देर हम लोग वेट कर लेते हैं। यस, ये कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आ जाएगा हमारा पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम। आ चुका है पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम।
मैं जूम करके दिखा देता हूँ। पैरेट लिखा है। अभी जो पासवर्ड डाला था मैंने 2 अंकों का, वो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। पैरेट अपडेटर वाईफाई मैसेज तो करना है टेक्निकल, जो कि मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल के कर देता हूँ कनेक्ट। कनेक्ट कर देता हूँ वाईफाई से अपने, और यहाँ पे कंट्री इंडिया चूज़ कर लेता हूँ। कहाँ गया इंडिया, और सबसे लास्ट पे जाके इंडिया, इंग्लिश इंडिया विद रुपी, दूसरा सेलेक्ट ना करके मैं इसको इंग्लिश ही कर देता हूँ। वांट टू चेक अपडेट, चेक कर लेता हूँ। और यहाँ पे बोल रहा है पासवर्ड देने के लिए, पासवर्ड डाल देता हूँ। अच्छा, यहाँ पे रूट पासवर्ड डालना पड़ेगा जो मैं डाला था वहाँ पे। 0 पे आपको डेट, यस। यहाँ पे वाईफाई से तो कनेक्ट नहीं है, क्लोज कर देता उसको। अरे कनेक्ट क्यों नहीं हुआ? यस, कनेक्ट हो चुका है और एक ऐसा इंटरफेस आ गया। दोस्तों, ये मैंने मेट मतलब पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम का होम मेट जो है मेट वाला वर्सन को यहाँ पे इंस्टॉल। इससे पहले मैंने KDE को चलाया था, जो कि ये जो टास्क बार जो है हमारा टास्क बार ये नीचे था, लेकिन यहाँ पे ऊपर दिखा रहा है मेट पे। पता नहीं, शायद मैं वहाँ पे विंडोज़ बोल रहा हूँ, पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे 4.7 को चलाया था, और ये 4.8 है, शायद ऊपर भी आ गया है, इसके कारण शायद मुझे समझ में नहीं आ रहा है। और जैसा है वैसा ही है। इंटरनेट पे क्लिक करके फायरफॉक्स को चला लेता हूँ। एप्लीकेशन में सेम ऑप्शन दो जगह में दे दिया। दोस्तों, ये तो इंस्टॉल हो चुका है, तो मैं आपको टर्मिनल ओपन करके दिखाया। तो यहाँ पे कर दो sudo su सुपरवाइजर बनने के लिए यहाँ पे पासवर्ड टाइप करना पड़ेगा, दे दिया। इसके बाद sudo apt get update, मैं अपडेट कर लेता हूँ। अपडेट करने के बाद अपडेट भी कर लूँगा। अब एरो दबा के पुराना कमांड को लेके आया और यहाँ पे अपग्रेड एंटर, और ये कितना साइज का लेगा, यस कर देता हूँ। दोस्तों, सॉफ्टवेयर मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने के बाद आपको अपडेट और अपग्रेड कर लेना होगा, ताकि लेटेस्ट वर्जन से अप टू डेट रहे। ये सब कंप्लीट हो चुका है और मैं पेन ड्राइव को निकाल देता हूँ। दोस्तों, अगर आपको अपने पेन ड्राइव को बूटेबल पेन ड्राइव बनाना नहीं आता है तो मैं और एक वीडियो बना दूंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे। तब तक बाय बाय, अपना ध्यान रखिए।